आप भी अपने नाम की रिंगटोन बनाना चाहते हो तो चलिए बताता हूँ। सबसे पहले आप अपने मोबाइल के गूगल को ओपन करें, फिर आपको सर्च करना है रिंगटोन जिप। फिर पहली वाली लिंक पे टाइप करें, यहाँ से अपना मनपसंद सॉन्ग चूज कर लें एंड यहाँ पर अपना नाम डाल दो एंड सेकंड नंबर पर वॉइस चूज कर लो। फिर आपको क्रिएट रिंगटोन पर टाइप करना है। फिर कुछ ही सेकंड में आपका रिंगटोन बनकर तैयार हो जाएगा और डाउनलोड भी हो जाएगी। आप रिजल्ट देख सकते हैं। रोहित, आपको कोई अर्जेंट कॉल आई है। वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।